तो भाई मोटो आज खुलने लगी है, ब्लैक R15 V4। ये भाई देखो, और भाई ने मॉडिफिकेशन खतरनाक वाला करा रखा है, इस पर 10R वाले मिरर लगवाए हुए हैं। भाई यही रीज़न था इस बाइक का सबसे तेज़ जाने का। भाई कैसा लग रहा है तुम्हारी गाड़ी आज खुल रही है? जी पे जोर आ रहा है। इसका इंजन खुल रहा है, देखो भाई इंजन खुल गया। अब इसमें रखवाते हैं स्प्लेंडर का इंजन। जीपीटी ये जो होती है अपनी जगह रहती है। जब वो कटोरे को ठोक देते हैं ना, तो कटोरा जब ठुकता है तो अनबैलेंस हो जाता है वो, उससे वाइब्रेटिंग ज़्यादा होती है गाड़ी के अंदर। तो भाई क्रैंक में आ चुकी है दिक्कत। ये देखो ना, ये अब मैं इस पर सिलेंडर किट डालूंगा तो लॉन्ग लाइफ में चलेगी गाड़ी। इस बाइक में भी भाई सेम दिक्कत आई है जो मेरी वाली बाइक में थी। इसमें भी ये देखो सिलेंडर किट कट चुकी है साइड से। चेंज होंगे, वॉल होंगे, सिलेंडर किट है, क्रैंक के बैरिंग है। तो भाई फिरोज भाई देखो खुद लग गए अपनी बाइक को सही करने में, अपने बाइक के इंजन को। भाई ये है एयर फिल्टर, ये भी पूरा नया डल रहा है इसमें। भाई ने देखो करा क्या, भी इंजन ऑयल डाला नहीं, इसका इंजन अभी बंधा है और गाड़ी स्टार्ट कर दी। भाई बताओ ऐसे काम करोगे भाई? हैं ये स्टैंड लगा दिया गया है और फिरोज भाई आए हैं बड़ी दूर से, ग्रेटर नोएडा से। भाई देखो ग्रेटर नोएडा से लेके आया हूँ कस्टमर आपके पास में। काम बढ़िया होना चाहिए एकदम, 60 किलोमीटर दूर से भाई। तो ये दुकान भी जल्दी से वायरल होने वाली है। अब यहाँ पे बड़ी बड़ी गाड़ियाँ खुलने लगी हैं। ये देखो भाई मोटो का काम चलेगा। मोटो में आ रही है आवाज़, जो मेरी बाइक में थी कुछ वही दिक्कत है। बाकी खुलने के बाद पता चलेगा कि इसमें क्या क्या दिक्कत आ रही है। और देखो उधर खड़ी है जेरी, इसमें थोड़ी सी दिक्कत है, सर्विस होनी एक तरीके से, तो उसकी भी सर्विस कराते हैं। तो भाई मोटो आज खुलने लगी है, ब्लैक R15 V4। भाई ने देखो इसका कवर ही गायब कर रखा है भाई, इसीलिए ये 153 जाती है, उसको ज़्यादा एयर मिल रही है। एयर ज़्यादा मिल रही है जब तो ये भागने में कमी नहीं आएगी। जब गाड़ी को ब्रेक लेकर उठाओगे ना, उठने में दिक्कत आती है गाड़ी को। वो जब एक बार RPM एक कंटिन्यू चलेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। जैसे ब्रेक लोगे फिर उठाओगे तो उठने में दिक्कत आएगी। नहीं वैसे जो है भागने में कमी नहीं करती, भागने में तो वो तो पता ही है भाई, भागने हाँ तो तेज तो निकलेगी जब किसी की एयर बिल्कुल, एग्जॉस्ट भी क्लियर है, फिर थ्रॉटल से भी एयर क्लियर जा रही है, तो भागनी तो है ही है गाड़ी। अच्छा ये राज था मेरी R15 से आगे निकलने का, अब पता चला है। मैं भी कुछ ऐसा ही कराऊंगा, थोड़े दिन रुको। गाइस ब्लॉग में बने रहिएगा, आपको सारी डिटेल्स मिलेगी जानने के लिए। V4 में कोई भी दिक्कत आती है आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं भैया का नंबर दे दूंगा, आप डायरेक्ट इनको कॉल कर सकते हो। लोकेशन मिल जाएगी आपको यहाँ इस शॉप की। काफ़ी बढ़िया काम करते हैं, क्योंकि मैंने V4 पे अभी काम कराया था रिसेंटली और मुझे कोई भी शिकायत नहीं है। एकदम परफेक्ट भाई भैया ने काम करा इंजन का और बढ़िया चल रही है भाई। और खर्चे की अगर बात करूँ ना, तो कंपनी में तो बहुत ज़्यादा मोटा खर्चा बताते हैं, बट यहाँ पर ना एकदम सही खर्चा लगेगा आपका। और जितने भी स्पेयर पार्ट होंगे वो सारे कंपनी के ही होंगे, जेन्युइन स्पेयर पार्ट मिलेंगे, कंपनी से ही भैया लेके आते हैं, तो उसकी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। एकदम बढ़िया मिलेगा सब कुछ यहाँ पे। ये भाई देखो, और भाई ने मॉडिफिकेशन खतरनाक वाला करा रखा है, इस पर 10R वाले मिरर लगवाए हुए हैं। तो भाई इसके ऊपर ना जो कवर रहता है ना, भाई ने पूरा कवर ही हटा रखा है। ये देखो भाई, भाई यही रीज़न था इस बाइक का सबसे तेज़ जाने का। भाई कैसा लग रहा है तुम्हारी गाड़ी आज खुल रही है? जी पे जोर आ रहा है। ये देखो भाई, और इसके पार्ट खोल के देखो इधर रखे जा रहे हैं भाई, स्क्रैच से बॉर्डर है। ये देखो भाई मोटो पूरी खुल चुकी है बहुत रेयर कलर होता है भाई। R15 खुलने के बाद तो भाई कुछ बचता ही नहीं है उसमें। ये लो एग्जॉस्ट भी निकल गया। अब क्या स्टॉक लगाओगे इसमें? हाँ जाके स्टॉक कर दो। तो ये रहा एग्जॉस्ट भाई, फिर मज़ा नहीं आएगा। मजे के चक्कर में सजा नहीं लेते। कोई बात नहीं, R3 आ तो रही है, क्या दिक्कत है? जब R3 आ रही है तो चलने दो। इसका इंजन खुल रहा है, ये देखो ग्रीन खून निकलने लगा भाई, कूलेंट सारा बाहर। हैंडल दियो। इंजन ऑयल निकाला ही नहीं अभी, है ही नहीं है ज़्यादा 400 के आसपास हो। तो भाई ये चेक करो, इसकी किडनी बाहर आ गई, अभी इसका दिल आएगा बाहर। तो भाई इंजन खुल चुका है, ये देखो भाई निकल रहा है। इस पे हथौड़े पड़ रहे हैं, फिरोज भाई को लग रहा है मेरे ऊपर पड़ रहे हैं।
अभी इंजन खुल जाए फिर आपको दिखाते हैं भाई इसमें क्या क्या ख़राब हुआ है। ये इंजन के बोल्ट वगैरह सारे खुल चुके हैं। अब ये देखो नीचे निकाल रहे हैं इंजन। ये इंजन नहीं है भाई, ये दिल है, दिल। डॉक्टर साहब लगे हुए हैं दिल को बाहर निकालने में। भाई इंजन खुल चुका है अपनी बाइक का। आज बाहर रखा जाएगा इंजन भाई, संभाल के। बालक बाहर आ गया, यामा का बच्चा बाहर आ गया। वो लेकर टेबल पर रख। और ये देखो भाई इंजन खुल गया। अब इसमें रखवाते हैं स्प्लेंडर का इंजन। अब इसको स्प्लेंडर बनाएंगे हम। तो भाई कैसा लग रहा है? ये गया भाई इधर ये खुल गया, उधर पर्थ भाई की निंजा खुल गई भाई। क्या हो रहा है इधर? सारी बाइकें खुल रही है भाई नंबर से। जीपीटी ये जो होती है अपनी जगह रहती है। जब वो कटोरे को ठोक देते हैं ना, तो कटोरा जब ठुकता है तो अनबैलेंस हो जाता है वो, उससे वाइब्रेटिंग ज़्यादा होती है गाड़ी के अंदर। ये वाली जो रोड है, ये भी शायद शिफ्टर रोड होती है ना ये। तो भाई ये इंजन का हेड भी खुल गया पूरा। कपड़ा लगा, ये रहा हेड। कपड़ा लगा जब खोलिए सर बोल्ट को। तो भाई क्रैंक में आ चुकी है दिक्कत। ये देखो ना, ये अब मैं इस पर सिलेंडर किट डालूंगा तो लॉन्ग लाइफ में चलेगी गाड़ी। साइड चाल देखो, मिल रही है थोड़ा थोड़ा। इस बाइक में भी भाई सेम दिक्कत आई है जो मेरी वाली बाइक में थी। इसमें भी ये देखो सिलेंडर किट कट चुकी है साइड से, और क्रैंक भी थोड़ा सा लूज़ हो रही है, तो वो भी पूरा चेंज होगी। ये सारी चीज़ें भैया अभी इंजन खोल रहे हैं इसका पूरा। बाकी ये खड़ी है भाई अपनी मोटो R15 V4 ब्लैक कलर में। खुलने के बाद में देखो भाई सब सिस्टम एकदम कुछ नहीं रह गया भाई अब इस बाइक में, सब खाली हो गई। मोस्ट रेयर कलर है। हाँ भाई ये कलर तो मिलता ही नहीं है। ओहो क्या को लगा दी, ओ स्लिप हो गया। ब्लॉग ना बनने देंगे, बोलेंगे ही नहीं। ब्लॉग बनेगा तुम्हारा। इसमें चेंज होंगे, वॉल होंगे, सिलेंडर की डेक क्रैंक है, क्रैंक के बैरिंग हैं, और तुम्हारा अभी इसका काम चल रहा है। काफ़ी मोटा खर्चा आ चुका है इस गाड़ी के अंदर। पहुंच जाएगी 15 तक गाड़ी। ये लो भाई सारी चीज़ें खोल के रख दी हैं भाई। एक चीज़ ये क्रैंक है भाई, ये भी चेंज होगी, सिलेंडर किट भी चेंज होगी, ये बैरिंग सारी चेंज होंगी, सब गया भाई इसमें। तो मिस्टर स्माइली का 17 गया, उसका तो इंजन ही चीज हो गया। हाँ तो उसमें बचाई क्या है, चेंज तो हो रहा है, सभी तो चेंज हो रहा है। तो भाई फिरोज भाई देखो खुद लग गए अपनी बाइक को सही करने में, अपने बाइक के इंजन को। ये देखो भाई ये निकाल के आ रहे हैं। अच्छा बैरिंग निकाल रहे हैं। तो भाई ये बैरिंग निकाली जा रही है। और थोड़ा मारो अभी ना निकली। तो भाई लोगों सामान आ चुका है अपना पूरा। ये देखो भाई ये बैरिंग है पूरा भाई यामा से ही, सारा पूरा जितना भी सामान है ना पूरा यामा से ही आया है, शोरूम से ही। ये इसमें क्या है भाई, सेंटर हब, इसमें सेंटर हब ड्राइव गियर भाई, इसमें सिलेंडर किट होगी। एमआरपी में ये पिस्टन ओनली, ये सिलेंडर किट है। सिलेंडर किट है। हाँ, ये देखो भाई 111। और क्या क्या है बाकी का भाई, ऑयल वगैरह छोटा मोटा सामान इसमें पड़ा हुआ है पूरा। फिल्टर, ये पैकिंग हो गई, और यामा का ऑयल, यामा ल्यूब, और बाकी छोटे मोटे बोल्ट वगैरह पड़े होंगे। तो गाइस ये देखो क्रैंक आ चुकी है, एकदम नई क्रैंक डाली हुई है भैया ने, शोरूम से ही लेके आए एकदम यामा के बढ़िया से। 7400 रुपये की, 7400 रुपये की भाई ये क्रैंक आई है। और फिरोज भाई पे पड़ गया मोटा। क्या हुआ भाई, कुछ कह लो भाई, बोलती बंद हो गई यार। चाहिए पैसा कितना ही लग जाए, गाड़ी में दिक्कत नहीं आएगी। गाड़ी में दिक्कत नहीं आनी चाहिए भाई। दिक्कत क्यों आएगी जब पैसा लगा भाई। अब तो ये इंजन ही पूरा नया हो गया भाई। भाई इंजन बन चुका है इसका आधा, अब ऊपर से क्लच का सामान लगेगा, फिर इंजन फिट हो जाएगा। भैया लगे पड़े बहुत जल्दी जल्दी करने में। गाइस ये रही देखो R15 V4 की क्लच प्लेटें, कुछ इस तरह से दिखती हैं भाई। ये रही एकदम नई क्लच प्लेटें हैं भाई, सब कुछ नया पड़ गया भाई इस बाइक में।
यहाँ पड़ी थी वो बिट में लगी हुई छोटी। तो बिल्कुल नया सामान निकल रहा है भाई। क्लच कटोरा एकदम नया है भाई, ब्रांड न्यू। पॉलीथीन अभी फाड़ी है इसकी, सील पे ये लग चुका है भाई। ये इसके पुराना वाला कहाँ गया? पुराना वाला वो रखा, ये पड़ा है ये भाई पुराना वाला। ये पूरा ख़राब हो चुका था, अब यही वाला इसमें भी चेंज होगा भाई, जेरी में भी। इसकी कॉस्ट पड़ती है 2000 रुपये प्लस लेबर कॉस्ट। सो गाइस इसमें क्लच कटोरा भी सेट हो गया है। हाँ भैया ठोक रहे हैं धीरे धीरे। सिलेंडर किट फिरोज भाई कर रहे हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये देखो भाई, ये है इनका 4000 का फटका, 4100 का जिससे अंग पड़ता। अब इनका अंग अंग फड़क रहा है इसे देख के। ये देखो भाई बिल्कुल ब्रांड न्यू एकदम से, सील पैक, अभी जस्ट सील खुली इसकी। ये भी भाई कट गया था, ये भी नया पड़ेगा। ये क्या चीज़ है भैया इतनी पैक करके दी गई है? ये रिंग है, गाड़ी के रिंग है, पिस्टन नहीं। पिस्टन रिंग बड़े डब्बे में पैक करके दी है। सो गाइज इंजन इसका बन चुका है, अब ये पैक हो रहा है पूरा। लगा रहे भाई इसमें, लगने के बाद में, स्टार्ट होने के बाद में फिर दिखाते हैं आपको कैसा साउंड आता है, क्या चीज़ होती है। बाकी खर्चा तो मोटा हो ही गया भाई इसमें। भाई ये है एयर फिल्टर, ये भी पूरा नया डल रहा है इसमें। सब कुछ नया पड़ गया भाई अपनी बाइक में। भाई ने देखो करा क्या, भी इंजन ऑयल डाला नहीं, इसका इंजन अभी बंधा है और गाड़ी स्टार्ट कर दी। भाई बताओ ऐसे काम करोगे भाई? हैं भैया को आने तो शिकायत करता हूँ भाई। बताओ ये देखो पूरा अभी खोला जस्ट, ये देखो पूरा इसमें भरा हुआ है, ये देखो। और ये पूरी खाली पड़ी है, देखो सूखी पड़ी है पूरी। ये देखो अंदर तक दिख रही है, कुछ नहीं पड़ा है। बताओ यार, देख रहे हो फिरोज भाई, ऐसे काम कराओगे? बताओ यार, ये उम्मीद नहीं थी भाई यार, वेरी डिसअपॉइंटिंग। हो चुकी है हमारी बिल्कुल ओके, रात हो गई है, काफ़ी टाइम लग गया भाई। और ये चेक करो भाई, अभी बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही, एकदम साइलेंट है। ये जो साउंड आ रहा है ना, ये एग्जॉस्ट का, देखो एग्जॉस्ट बंद करता हूँ, देखो भाई गाड़ी में बिल्कुल आवाज़ नहीं है, एकदम परफेक्ट बनी है भाई, कोई साउंड नहीं है। बाकी फेयरिंग रहेगी ये केबल लगने के लिए, तो फेयरिंग भी बस लगा ही रहे हैं भैया, बस फेयरिंग हो गई है। खर्चा काफ़ी हो गया भाई लेकिन इसमें, लेकिन सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं भाई, सब कुछ नया डल गया भाई, पूरा इंजन नया हो गया एक तरीके से, कुछ भी नहीं रह गया भाई। और पैसे जो टोटल इसमें खर्चा जो आया है ना भाई, वो आया है 17,800 रुपये का भाई, 17,800। एग्जॉस्ट जो लगा है ना भाई खतरनाक, डीवी किलर लगा रखा है भाई, इसलिए इतनी कम आवाज़ आ रही है। डीवी किलर हटा देना भाई, भी आसपास के लोग आ जाएंगे कि ये चल क्या रहा है यहाँ पे। तो भाई इसमें जो टोटल खर्चा आया है वो 17,800 रुपये का आया है भाई। बहुत सारी चीज़ें इसमें चेंज हुई हैं, पूरा इंजन नया हो गया भाई। तो अब गाड़ी कराते हैं वॉश, और उसके बाद भाई निकलेंगे घर के लिए क्योंकि काफ़ी लेट हो गए हैं। ओके गाइज़, इस ब्लॉग को करते हैं एंड, जल्दी मिलते हैं गाइज़ नेक्स्ट ब्लॉग में। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करो। और ये भैया हैं, इनका नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लोकेशन मिल जाएगी, तो जिसको भी अपनी गाड़ी पे काम कराना हो भाई, आप यहाँ पे आ सकते हो, उनको कांटेक्ट कर सकते हो भाई। लोकेशन आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। एकदम जेन्युइन प्राइस लगाते हैं भाई, कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं है भाई। और कंपनी के सारे चीज़ें लगेंगी, कंपनी से ही कोई दिक्कत उसमें भी नहीं आने वाली भाई, पूरी गारंटी वारंटी रहती है। ओके गाइस, तो ब्लॉग को करते हैं, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन टाटा बाय बाय, टेक केयर, सेफ राइड, बाय बाय गाइस।